अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम आपको बताएंगे यूपीएस देसी यूपीएस जो है इसको सर्विस करने का तरीका और इसके सर्विस ना करने के कौन कौन से फॉल्ट आते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। देख रहे हैं इसके अंदर हालत जो बनी हुई है, बॉडी के अंदर जाले इतने ज़्यादा लगे हुए हैं, ये हम आपको बताते हैं। ये जाले नज़र आ रहे हैं, ये मट्टी से इसका हाल किया हुआ है। ये देख रहे हैं। तो इसके अंदर फॉल्ट क्या आया है वो भी आपको बताते हैं कि इसके अंदर फॉल्ट क्या आया है। तो इसको हम पहले ब्लोअर की मदद से इसको वॉश करेंगे। ब्लोअर की मदद से इसके अंदर जितनी मट्टी डस्ट वगैरह है उसको निकालेंगे। ये हम ब्लोअर इस्तेमाल करते हैं, आप भी कर सकते हैं, कोई और इसके अलावा पंप वगैरह वो भी यूज़ कर सकते हैं। हमारे पास ये ब्लोअर मौजूद है तो हम इसका इस्तेमाल करेंगे। जी तो दोस्तों, हमने इसको ब्लोअर कर लिया है, मिट्टी बिल्कुल निकल चुकी है। तो अभी इसके स्क्रू और सर्किट के जो पेच लगे हैं वो खोल लेते हैं। सर्किट को हमने खोल के इसको वॉश करना है। ये इसकी ग्रिप लगी हुई है, ये लाइटों की ग्रिप्स हैं। तो ये दोनों हमने उतार ली हैं, इनको हमने साइड पे कर देना है। एक साइड का ये पेच खुल गया, दूसरी साइड का भी खोल लेना है हमने। ये दोनों साइड के हमने खोल लिए। तो ये देख रहे हैं सर्किट अलग हो गए। सर्किट के अंदर ये देख रहे हैं हीटसिंक जो है लूज़ है, इसकी भी लूज़ है। कुछ पॉइंट ऐसे हैं जो लूज़ हैं, उनको भी सेट करना है, अभी दोबारा इसको रिपेयर करना है। तो इसको हम आपकी आसानी के लिए जो है ये इसको हम ना खोलते नहीं है कि वायर जो आप अगर ख़ुद इसको सर्विस कर रहे हैं तो वो वायर की फिर समझ ना आए, वायरिंग करने की फिर समझ ना आए। तो इसको ऐसे ही हम ठीक करेंगे, ऐसे ही सर्विस करेंगे, वो हम आपके सामने करते हैं कि कैसे इसको करना है। अभी हमने एक साइड पे इसको कर लिया। साइड पे करने के बाद हम इसके नीचे ऐसे एक कपड़ा रख लेंगे। ऐसे कपड़ा रख लिया, कपड़ा हमने रख लिया है। और ये एक बुरशी ले लिए, ये दांत साफ़ करने वाली बुरशी है, ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं। पेंट वाली बुरशी इस्तेमाल कर सकते हैं, दोनों में से कोई भी कर सकते हैं। और ये पेट्रोल हमने लिया है, ये आगे शावर लगा हुआ है, तो ये पेट्रोल हमने लिया है। तो अभी शावर की मदद से इसके ऊपर पेट्रोल का छिड़काव करेंगे ताकि इसको अच्छे तरीके से साफ़ किया जाए। ये आपको नज़र आ रहा है। कपड़ा नीचे बिछाने के लिए मकसद ये है कि इसके अंदर जो मिट्टी वगैरह है, पेट्रोल नीचे जाएगा, वो नीचे गंद ना बने। तो इसको साफ़ कर लेना है अच्छे तरीके से। पॉइंट्स है, कोई जंग वगैरह ना लगा हो। जैक जो होते हैं उनको नमी की वजह से जंग लग जाता है, फॉल्ट्स आना शुरू हो जाते हैं। ये जितने हैं इनको अच्छे तरीके से साफ़ कर लेना है। पेट्रोल हमने इसलिए इस्तेमाल किया है कि ये कुछ देर बाद ये जो है उड़ जाता है, हवा में ख़त्म हो जाता है और खुश्क हो जाता है। तो सर्किट जो है वो खुश्क चलाना होता है, ये ना हो कि गीले गीले पे ही हम ऑन करें इसको तो ये ख़राब हो जाता है। इस यूपीएस में भी फॉल्ट आया हुआ है सर्विस की वजह से, तो इसलिए हम इसकी सर्विस भी कर रहे हैं और वो फॉल्ट भी जो है दूर करेंगे। फॉल्ट इसमें ये आया है कि ये वोल्टेज जो है अप कर देता है, फिर थोड़ी देर बाद जो है वापस अपनी हालत में आ जाता है।
हाई वोल्टेज करने की वजह से ये पंखे वगैरह जो आगे चले होते हैं वो जल जाते हैं, इस वजह से इसकी सर्विस जो है वो लाजमी हो गई है। एक दफ़ा बुरशी मारने के बाद जो है दोबारा पेट्रोल इसके ऊपर लगा है, देख रहे हैं बिल्कुल साफ़ हो चुका है। पहले आपने देखा है जब हमने इसको खोला है, यूपीएस को खोला है, तो इसके अंदर कितनी मट्टी डस्ट वगैरह थी, तो अभी आप देख रहे हैं कितना क्लीन हो चुका है। तो ये देख रहे हैं आप, साफ सुथरा हो गया। बैक साइड भी जो है उसको भी हमने हल्की हल्की बुरशी जो है लगा ली है। ये सर्किट जो है इसको पेट्रोल हमने लगा दिया है, बाकी अब इसको साइड पे रखते हैं। अभी नीचे ये नज़र आ रहा है आपको मॉड्यूल, इसको मॉड्यूल बोलते हैं, ये जो चीज़ है इसको मॉड्यूल बोलते हैं। तो अभी इसको भी खोलना है, इसको भी खोलना लाजमी होता है, इसको भी सर्विस करना होता है। तो इसके ये जो 2 पॉइंट्स लगे हुए हैं सप्लाई वाले, इनको खोल के इनकी सफाई करनी है। ये 2 स्क्रू लगे हैं इसके ऊपर, स्क्रू जो है इसके अंदर थिम्बल लगे हुए हैं, ये देख रहे हैं कनेक्टर हैं ये लगे होते हैं। और ये अगर ना लगे हों, वैसे वायर इसके लपेटी हो, तो ये काम सही नहीं करता। अभी ये मैं जो खोल रहा हूँ इसके ऊपर भी जंग काफ़ी लगा हुआ है, तो इस जंग की वजह से भी वोल्टेज अप डाउन हो सकते हैं, कार्बन की वजह से भी वोल्टेज अप डाउन हो सकते हैं। ये बातें नोट करने वाली हैं, ये हर कोई नहीं बताता। ये देख रहे हैं आप इसके ऊपर कितना जंग लगा हुआ है, ये बिल्कुल जंग के साथ भरा हुआ है। इनको साफ़ करने के लिए आप रेगमार का इस्तेमाल कर सकते हैं। सारे पॉइंट जो हैं इनको अच्छी तरह से साफ़ करके दोबारा एक दफ़ा न्यू कर लेना है। नीचे वाली साइड से भी ये होना लाजमी है। सर्विस जो है तकरीबन हो चुकी है इसकी, तो अभी इसके अंदर छोटे जो फॉल्ट हैं वो चेक कर लेते हैं और उनको दूर करते हैं। अभी आपको ये नज़र आ रहा है, ये जो है हीट सिंक बिल्कुल लूज़ है, हिल रही है नीचे से, तो इसको अभी सेट करना है। ये पहले इसका स्क्रू लगा है, ये इसको टाइट करते हैं। इसके दूसरे साइड पे स्क्रू नहीं लगाया है, इसके अंदर जो है सोल्डिंग करनी है, तो इसको सोल्डिंग कर लेते हैं काविये की मदद से। अच्छे तरीके से सोल्डिंग होगी तो हीट सिंक जो है वो सही तरीके से काम करेगी इंशाल्लाह, फिर सर्किट जो है वो फॉल्ट नहीं करेगा। टांके सारे तकरीबन जो है उनको चेक कर लेने हैं। अगर कोई लूज़ है, कोई स्पार्किंग वगैरह है, कोई टांका सही नहीं लगा, तो उसको सही कर लेना है ताकि बाद में फिर मसला ना बने। मज़ीद चेक कर लें कि अगर कोई इसके अंदर लूज़ है, लूज़ पॉइंट है, तो उसको दूर करें।
जी तो व्यूअर्स ये सर्किट जो है ये मुकम्मल हो चुका है। इसके बाद अब अगली बारी है मॉड्यूल की। तो मॉड्यूल जो है उसको अब दोबारा उसी तरीके से जैसे वायर हमने उतारी हैं उसी तरीके से लगा लेनी है और इनको अच्छी तरीके से साफ़ हमने कर लिया। तो दोबारा उसी तरीके से लगाएंगे। तो चलिए हम लगाते हैं इनको। इसको भी हमने टाइट कर लिया है। उसके बाद ये जो ग्रिप लगी है इसकी कोई टांके वगैरह देख लेने हैं। जैसे ये नज़र आ रहा है ये उतरा हुआ है, इसको भी लगा लेना है। दोबारा इनको न्यू कर लेना है ताकि बाद में कोई मसला ना बने। ये लाइट्स के होते हैं, सारी ग्रिप्स होती हैं। ये लाइट बैटरी लेवल की होती हैं। उसके बाद चार्जिंग पे मोड है। उसके अलावा मेन लाइट होती है, मेन जो वायर आ रही होती है वो उसकी करंट आ रहा है कि नहीं आ रहा। अच्छे तरीके से सारी वायर जो है उनको चेक कर लेना है। फिर दोबारा हमारे सर्किट की तरफ। तो अभी ये चेक करते हैं कि सर्किट, ये एक वायर निकल गई है, इसको भी दोबारा लगा लें। अच्छे तरीके से इसको टाइट कर लेना है। ये स्क्रू खोलेंगे आप, इसको दोबारा इसके अंदर लगा के ऊपर से टाइट कर देना है। सारे जंपर जो है उनको अच्छे तरीके से चेक कर लेने हैं। अगर किसी का जैक कोई लूज है उसको भी सेट कर लेना है। तो चलिए दोस्तों ये अभी मुकम्मल हो चुका है इसका काम। दोबारा इसको हम उसी तरीके से फिट करेंगे जैसे ये पहले लगा। जी तो व्यूअर्स हमने काम मुकम्मल कर लिया है। तो अभी हम इसको सप्लाई और बैटरी के साथ अटैच करते हैं। ये हमने मीटर भी रख लिए और ये बैटरी भी साथ रख ली है। चेक करते हैं कि ये काम सही कर रहा है कि नहीं कर रहा। तो ये बैटरी की वायर जो है वो लगाते हुए बिल्कुल ख्याल रखना है कि प्लस के साथ प्लस वाली लगानी है, रेड वाली लगानी है। तो और माइनस के साथ जो है वो ब्लैक वाली लगानी है। तो हम इसके साथ लगा रहे हैं। आवाज़ आपको आ रही है, ये अभी स्टार्ट हो चुके हैं, ऑन हो चुके हैं। लाइट्स जो है वो भी सामने से जल रही हैं, पंखा भी चल रहा है। अभी इसके वोल्टेज चेक करते हैं कि ये वोल्टेज पूरे दे रहा है कि अभी भी वही मसला कर रहा है, ओवर वोल्टेज तो नहीं कर रहा। इसके साथ हम ये सप्लाई, इसकी मेन जो सप्लाई है वो भी लगाएंगे। ये हमने लगाई है। ये आप देख रहे हैं अभी आवाज़ भी आ रही है कि अभी मेन सप्लाई जो है उस पर ऑन हो चुका है। अभी इसके करंट चेक करते हैं कि कितना ये करंट दे रहे हैं। ये मीटर आपके सामने रख दिए। ये देख रहे हैं आप 207 वोल्ट जो है ये दे रहे हैं। ठीक है, अभी मेन करंट जो है वो 207 है, ये कम दे रहा है। जैसे ये आ रही है ऐसे ही आगे दे रहा है। तो अभी जब मेन बंद हो जाएगी तो फिर कितने देगा। अभी ये मेन जो है इसको उतारेंगे हम। इसके पार्ट जो है इनको पक्का लगा लेते हैं। ये मेन जो है हमने उतारी है। तो अभी इसके वोल्टेज जो है वो आप देख सकते हैं, ये काफ़ी हाई वोल्टेज दे रहा है। अभी इसकी वोल्टेज की भी सेटिंग करने वाली है तो वो भी हम सेटिंग भी थोड़ी कर लेते हैं।
वोल्टेज की सेटिंग करने के लिए जो है वोल्टेज वाली जो वेरिएबल है उसको चेक करते हैं। जी तो दोस्तों देख रहे हैं ये वोल्टेज वाली जो वेरिएबल है ये बिल्कुल काम नहीं कर रही, तो अभी इसको भी चेंज करना पड़ेगा। तो अभी उसको भी चेंज करके तो फिर दोबारा वोल्टेज जो है वो इसी तरह एडजस्ट करके 220 वोल्टेज पूरे करके तो हम इसको मुकम्मल काम करेंगे। तब ये हमारा जो यूपीएस है वो ओके होगा और इसके बाद फिर जो है वो कोई मसला नहीं करेगा। बस यही काम होता है, बंदा खुद कर लेता है, इतना मुश्किल काम नहीं है, बस थोड़ा ध्यान करने की ज़रूरत होती है। वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। अगर किसी जगह से समझ ना आए दोबारा देखें, वीडियो को गौर से देखें। अगर ना समझ आए तो कमेंट्स में रब्ता कर सकते हैं।